ਸਿੱਧਵਾਂ ਵਾਲਾ ਕਦੇ ਗੱਲਾਂ ਹੋਈਆਂ ਇਹਨਾਂ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਆ ਜੱਸਾ ਨੌਜਵਾਨ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਮਾਓ ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ ਗਾਬਰੂ ਕਿ ਪੱਟਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਨ ਹੋਵੇ, ਡੌਲਿਆਂ 'ਤੇ ਮਾਨ ਹੋਵੇ, ਖੇਡਦਾ ਕਬੱਡੀ 'ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਵਾਨ ਹੋਵੇ, ਖੇਡਣ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਵੱਖਰੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੋਵੇ। ਲਓ ਪੁਆਇੰਟ ਇਸ ਵੇਲੇ ਰੇਡਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਜੁੜਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਡਦੇ ਆ, ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੀਆਂ ਕਲੱਬਾਂ ਦੇ ਲਈ ਵੱਖਰੀ ਪਹਿਚਾਣ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਗੱਲਾਂ 75 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਰੋਪਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਧੀ ਉਡਾਰੀ ਵੱਜਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਵੱਖਰੀ ਪਹਿਚਾਣ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਲਓ ਅਗਲੀ ਕੌਡੀ ਫਿਰ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਆ ਗੌਰੀ, ਲੈ ਵੀ ਨਿੱਕੂਆ, ਪਰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜੱਗੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ, ਮੁੰਡਾ ਭੱਜ ਚੱਲਿਆ। ਲਓ ਪੁਆਇੰਟ ਇਸ ਵੇਲੇ ਧਾਵੀ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਜੁੜਿਆ, ਰੇਡਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਜੁੜਿਆ। ਅਗਲੀ ਰੇਡ ਫਿਰ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਾਲੇ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਗਾਬਰੂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਗਲੀ ਰੇਡ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਵਧਿਆ ਹੋਇਆ। ਉਧਰੋਂ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਕਹਿੰਦੇ ਟਰੱਕ ਯੂਨੀਅਨ ਵਾਲੇ 31,000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਯੋਗਦਾਨ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਕਬੱਡੀ ਕੱਪ ਦੇ ਲਈ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਸਟੇਜ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਖੜੇ ਆ, ਬਰਾਏ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ ਹੋ ਜਾਓ ਜੀ, ਆ ਸਟੇਜ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਆ ਸਟੇਜ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਖੜੇ ਆ, ਬਰਾਏ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ ਹੋ ਜਾਓ। ਉਧਰੋਂ ਵੀਰ ਜਿਹੜੇ ਟਰੱਕਾਂ ਵਾਲੇ 31,000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਯੋਗਦਾਨ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮਾਲਕ ਟਰੱਕਾਂ ਦੇ ਹਾਂ, ਪੁੱਤ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦੇ, ਸਾਡੇ ਸਿਰੋਂ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਘਰ ਸ਼ਾਹੂਕਾਰਾਂ ਦੇ, ਗੱਗੀ ਰੋਣ ਤੋਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸਿਰੋਂ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਘਰ ਸ਼ਾਹੂਕਾਰਾਂ ਦੇ, ਖੁੱਲੇ ਰੱਖੀ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ, ਸਾਡੀ ਰੀਸ ਕੌਣ ਕਰ ਲੂ, ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਮਹਾਰਾਜੇ। ਇਹ ਮਹਾਰਾਜੇ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੰਗਤ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਫਰਸ਼ੋ ਅਰਸ਼ ਪਜਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਲੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਨਿੱਕੂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ, ਪਰ ਪੁਆਇੰਟ ਇਸ ਵੇਲੇ ਰੇਡਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਜੁੜਿਆ। ਐਨ ਸਿਰੇ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੂਜੀਆਂ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਡਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। 7 ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਅਤੇ ਦੂਜਾ ਰਾਊਂਡ ਜਿਹੜਾ ਓਪਨ ਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ, 75 ਕਿਲੋ ਦਾ ਕੁਆਟਰ ਫਾਈਨਲ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ 12 ਵਾਲੀ ਲਾਈਨ 'ਤੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਡੀ ਚੜ ਗਈ ਹੈ ਸਰਦੂਲਗੜ੍ਹ ਦੇ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਦੀ, ਪਰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਨੌਜਵਾਨ ਗਾਬਰੂ ਪੁਆਇੰਟ ਲੈ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆ। ਇਹ ਆ ਸਮਾਓ ਵਾਲਾ ਮੁੰਡਾ। ਚੱਲ ਵੀ ਅਗਲੀ ਰੇਡ ਫਿਰ ਨੌਜਵਾਨ ਗੌਰੀ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਗਾਬਰੂ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਬਾਈ ਜੀ, ਫੌਜੀ ਮੋਦਨ ਕਾ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਦਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਸਟੇਜ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਫੌਜੀ ਮੋਦਨ ਕਾ ਜੀ, ਧੰਨਵਾਦ। ਸਾਹਮਣੇ ਨੌਜਵਾਨ ਗਬਰੂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਗੌਰੀ ਦੀ ਪਈ ਆ ਕਬੱਡੀ ਤੇ, ਆ ਜੱਗਾ ਚਨੀਰ ਵਾਲਾ, ਭਰੀਆਂ ਗਈਆਂ ਬਗਲਾਂ, ਮਾਰ ਦਿਓ ਤਾੜੀ ਮੇਰੇ ਮਿੱਤਰੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਗਬਰੂ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜੱਫਾ ਲਾਇਆ ਜੱਗੇ ਚਨੀਰ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਕਬੱਡੀ ਓਪਨ ਦੇ ਦੂਜੇ ਰਾਊਂਡ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਦਿੜਬਾ ਮੰਡੀ ਤੇ ਅਰਨੀ ਵਾਲਾ, ਜਖੇਪਲ BMS ਕਲੱਬ ਤੇ ਮੀਰਪੁਰ, ਖਿਆਲਾ ਕਲਾਂ ਤੇ ਪਧਾਵੜ ਹਰਿਆਣਾ, ਛਾਤਰ ਉਦੇ ਸਿੰਘ ਤੇ ਰਾਜਸਰ, ਮਹਾਂ ਸਿੰਘ ਫਤਿਹਾਬਾਦ ਤੇ ਫੱਗੂ, ਮਾਧੋਪੁਰ ਤੇ ਬਰਮੀ ਭਵਾਨੀ, ਧੌਲਾ ਵਰਸੀ ਜਖੇਪਲੇ, ਮੂੰਹ ਬਰਨਾਲਾ ਤੇ ਕੁੰਭਾ ਹਰਿਆਣਾ, ਕੱਕੜਵਾਲਾ ਤੇ ਮੱਲੜੀ, ਗਾਂਬੀ ਵਾਲਾ ਤੇ ਸ਼ਾਲਪੁਰਦੀਨ, ਪਧੌੜ ਤੇ ਨਾਨਕਸਰ, ਜਖੌਲੀ ਤੇ ਜਾਂਡਲੀ, ਫਕਰ ਝੰਡਾ ਤੇ ਸਵੈਨ ਫਤਿਹਾਬਾਦ। ਇਹ ਆ ਗਬਰੂ ਮਨਦੀਪ ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨਿੱਕੂ ਦੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪੈ ਗਈ ਆ ਪਿੜਤ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਦੇ ਸੱਜੇ ਕਦੇ ਖੱਬੇ, ਕਦੇ ਪੂਰੀ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ, ਕਦੇ ਉੱਤੇ ਕਦੇ ਥੱਲੇ, ਉੱਡੀ ਧੂੜ ਹੈ। ਲਓ ਪੁਆਇੰਟ ਇਸ ਵੇਲੇ ਰੇਡਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਜੁੜਿਆ। ਸਿਰੇ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਡਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਾਦੂ ਸਿਰ ਚੜ ਬੋਲੇ ਦੇਬੀ ਰੱਖੇ ਯਾਦ ਜਮਾਨਾ, ਫਿੱਡੂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੁੜ ਕੇ ਜੰਮਣਾ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਬਾਜਾ ਖਾਨਾ, ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਬ ਦੇ ਜੇਡ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ, ਤੂੰ ਖੜ ਕੇ ਦੇਖ ਜਵਾਨਾ, ਉਹ ਪੈਂਦੀ ਰੇਡ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ। ਲਓ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪਈ ਹੋਈ ਰੇਡ ਸਮਾਓ ਵਾਲੇ ਗਬਰੂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਸਾਹਮਣੇ 4 ਜਾਫੀ ਰੋੜੀ ਵਾਲੇ, 2 ਨੰਬਰ ਤੋਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਗਬਰੂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ। ਇਹ ਆ ਅਰਸ਼ ਨੌਜਵਾਨ ਗਬਰੂ ਰੋੜੀ ਵਾਲਾ ਕਰੀ ਹੋਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼, ਕਿ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਲੱਭਣ ਲਈ ਲੱਖਾਂ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਦਿਸਦਾ ਉਹ ਹੋਰ ਹੀ ਅੱਖਾਂ ਨੇ। ਬੱਲੇ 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 ਬੱਲੇ, ਉਹ ਮਾਰ ਦਿਓ ਲਲਕ ਰਾਜੇ ਕਰ, ਸਵਾਦ ਆਇਆ ਸਰਦੂਲਗੜ੍ਹ ਦੇ ਕੱਪ ਦਾ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਉਹ ਰੀਸਾਂ, ਇਹ ਆ ਸਵਾਦ ਖੇਡ ਕਬੱਡੀ ਦਾ। ਅੱਜ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਸਰਬ ਸਾਂਝਾ ਸਪੋਰਟਸ ਕਲੱਬ ਦੀ ਤਰਫੋਂ 47ਵੇਂ ਕੱਪ 'ਤੇ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਰੌਣਕਾਂ, ਅਤੇ ਐਨ ਕਹਿੰਦੇ ਪੂਰੇ ਜਾਹੋ ਜਲਾਲ 'ਤੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਬਲ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਸਾਡੀਆਂ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮਾਤਾ ਭੈਣਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਮੈਚਾਂ ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣ ਰਹੀਆਂ ਨੇ।
ਬਾਈ ਜੀ ਪਲੀਜ਼ ਸਕੋਰ ਨਾਲ ਥੋੜਾ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਹਾਂਜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੱਡੇ ਮੈਚਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਗਈ ਤਾਂ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਵਿਵਾਦ ਜਿਹੜਾ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਇਸ ਮੈਚ ਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਟੀਮ ਜੇਤੂ ਹੈ ਬਾਈ ਜੀ? ਸਮਾਉ ਦੀ ਟੀਮ ਜੇਤੂ ਹੈ ਜੀ। ਅਗਲੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਨੇ? ਰੂੜੇਕੇ ਅਤੇ ਰੂੜੇਕੇ ਦਾ ਮੈਚ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਜੀ? ਘੁੱਦੂ ਵਾਲਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅਗਲਾ ਮੈਚ ਰੂੜੇਕੇ ਅਤੇ ਘੁੱਦੂ ਵਾਲਾ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪਾੜੇ ਵਾਲੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਥੀ ਵਾਂਗੂ ਝੂਲਦੇ ਅਤੇ ਸ਼ੇਰਾਂ ਵਾਂਗੂ ਗੱਜਦੇ, ਖਿੱਚ ਖਿੱਚ ਪੱਟਾਂ ਉੱਤੇ ਲਾਉਣ ਥਾਪੀਆਂ ਵੀ ਨਾਲੇ ਢੋਲ ਵੱਜਦੇ, ਜੰਮਿਆਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਭਰਿਆ ਹੈ ਜੋਸ਼ ਸੀਨੇ ਰੱਜ ਰੱਜ ਕੇ, ਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਟੱਕਰਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਜੇ ਲੋਕੋ ਬਹਿ ਜਾਓ ਲੈਨ ਛੱਡ ਕੇ, ਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਟੱਕਰਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਜੇ ਲੋਕੋ ਬਹਿ ਜਾਓ ਲੈਨ ਛੱਡ ਕੇ। ਅੱਜ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਟੱਕਰਾਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਰਦੂਲਗੜ੍ਹ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ। ਇੱਧਰ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀਰ ਨੋਟ ਕਰਨਗੇ ਵੀ ਸਰਦੂਲਗੜ੍ਹ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਹੈ ਘੁੱਦੂ ਵਾਲੇ ਦੀ, ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਬੰਨੇ ਨੌਜਵਾਨ ਗੱਭਰੂ, ਇਹ ਆ ਰੂੜੇਕਿਆਂ ਵਾਲੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਬਰਨਾਲੇ ਦੇ, ਪਹਿਲੀ ਨੌਜਵਾਨ ਗੱਭਰੂ ਦੀ ਪਈ ਹੋਈ ਕਬੱਡੀ, ਇਹ ਆ ਕਾਲਾ ਰੂੜੇਕਿਆਂ ਵਾਲਾ, ਕਾਲੇ ਰੂੜੇਕਿਆਂ ਵਾਲੇ ਦੀ ਪਈ ਹੋਈ ਕਬੱਡੀ ਅਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਘੁੱਦੂ ਵਾਲੇ ਦੇ ਚਾਰ ਜਾਫੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਦੇ ਆ। ਲੋ ਪੁਆਇੰਟ ਇਸ ਵੇਲੇ ਰੇਡਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਜੁੜਿਆ, ਬੜਾ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਮੁਕਾਬਲਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਦਿੜਬਾ ਮੰਡੀ ਅਤੇ ਅਰਨੀ ਵਾਲਾ, ਜਖੇਪਲ ਬੀ ਐਮ ਐਸ ਅਤੇ ਮੀਰਪੁਰ ਖਿਆਲਾ ਕਲਾਂ ਅਤੇ ਪਧਾਵੜ ਹਰਿਆਣਾ। ਹਾਂਜੀ, ਕਬੱਡੀ 75 ਕਿੱਲੋ ਦੀਆਂ ਅਗਲੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਰੂੜੇਕੇ ਕਲਾਂ ਅਤੇ ਘੁੱਦੂ ਵਾਲਾ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਲੱਗ ਰਹਿਣ ਵੀ, ਰੂੜੇਕੇ ਕਲਾਂ ਅਤੇ ਘੁੱਦੂ ਵਾਲਾ ਕਬੱਡੀ 75 ਕਿੱਲੋ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਕਬੱਡੀ ਓਪਨ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਮੈਚ ਦਿੜਬਾ ਮੰਡੀ ਅਤੇ ਅਰਨੀ ਵਾਲਾ, ਦਿੜਬਾ ਮੰਡੀ ਅਤੇ ਅਰਨੀ ਵਾਲਾ ਇਹ ਟੀਮਾਂ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਲਾਗੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣ ਵੀ। ਜਖੇਪਲ ਬੀ ਐਮ ਐਸ ਅਤੇ ਮੀਰਪੁਰ, ਜਖੇਪਲ ਬੀ ਐਮ ਐਸ ਅਤੇ ਮੀਰਪੁਰ ਖਿਆਲਾ ਕਲਾਂ ਅਤੇ ਪਧਾਵੜ ਹਰਿਆਣਾ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਲਾਗੇ ਰਹਿ ਜਾਣ। ਝੰਡੇ ਤੋਂ ਨਿੱਕਾ ਮੁੰਡਾ ਗੱਡੀ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੇ ਵੀ, ਝੰਡੇ ਤੋਂ ਨਿੱਕਾ ਮੁੰਡਾ, ਨਿੱਕਾ ਗਿਆਨੀ। ਅਗਲੀ ਰੇਡ ਨੌਜਵਾਨ ਗੱਭਰੂ ਘੁੱਦੂ ਵਾਲੇ ਦਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਰਿਹਾ। ਉਧਰੋਂ ਰੂੜੇਕਿਆਂ ਵਾਲੇ ਚਾਰ ਜਾਫੀ ਇੱਕ ਕੰਨੀ ਤੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਖਪਾਲ ਆ ਵਿਚਕਾਰ ਪਾਲੂ ਤੇ ਆ ਪੱਪੂ, ਇੱਕ ਕਹਿੰਦੇ ਗੱਲਾਂ ਹੋਈਆਂ ਝੂੜ ਚੱਕੀਏ ਪੱਪੂ ਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਪਰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇਹ ਆ ਰੂੜੇਕੇ ਵਾਲਾ ਪੱਪੂ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਟਰਾਈ ਕਰਦਾ, ਪਰ ਪੁਆਇੰਟ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੀਰਾ ਭੋਪਾਲਾਂ ਵਾਲਾ ਕੀ ਫੈਸਲੇ ਕਰਦਾ ਕਿ ਜਾਫੀ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਜੁੜਿਆ। ਉਧਰੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜਗਸੀਰ ਸਿੰਘ ਲਾਲਾ ਤੁੰਗ ਵਾਲੀਆ, ਜਿਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਜਿੱਤੀ ਆ, ਪਰ ਗੱਲਾਂ ਸਮੇਂ ਸਮੇਂ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਕਦੇ ਡੋਗਰ ਹੋਰਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਚੱਲਿਆ। ਉਧਰ ਖਾਨ ਵੀ ਬੈਠਾ ਕੋਟ ਫਤਿਹ ਵਾਲਾ, ਪੂਰੀ ਧੁੰਮ ਰਹੀ ਇਹਨਾਂ ਗੱਭਰੂਆਂ ਦੀ। ਪਰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਨੌਜਵਾਨ ਗੱਭਰੂ ਕਾਲੇ ਦੀ ਪਈ ਹੋਈ ਕਬੱਡੀ, ਇਹ ਆ ਧੂਰਕੋਟ ਵਾਲਾ ਕਾਲਾ ਅਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨੌਜਵਾਨ ਗੱਭਰੂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਘੁੱਦੂ ਵਾਲੇ ਵਾਲਾ ਟਰਾਈ ਕਰਦਾ, ਪਰ ਪੁਆਇੰਟ ਜਿਹੜਾ ਰੇਡਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਜੁੜਿਆ, ਧਾਵੀ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਜੁੜਿਆ। ਅਗਲੀਆਂ ਟੀਮਾਂ, ਅਰਨੀ ਵਾਲੇ ਦੀ ਟੀਮ ਆ ਗਈ ਬਾਈ ਜੀ, ਅਰਨੀ ਵਾਲਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਜਖੇਪਲ ਬੀ ਐਮ ਐਸ ਅਤੇ ਮੀਰਪੁਰ, ਖਿਆਲਾ ਕਲਾਂ ਅਤੇ ਪਧਾਵੜ ਹਰਿਆਣਾ, ਇਹ ਟੀਮਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰੇਡੀ ਰਹਿਣ। ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸੁਖਪਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਲਓ ਸਮੇਂ ਦੇ ਕੀ ਫੈਸਲੇ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਪੁਆਇੰਟ ਜਿਹੜਾ ਰੇਡਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਜੁੜਿਆ। ਅਗਲੀ ਰੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹਾਂਜੀ, ਕਬੱਡੀ ਓਪਨ ਹੈ ਦਿੜਬਾ ਮੰਡੀ ਅਤੇ ਅਰਨੀ ਵਾਲਾ, ਦਿੜਬਾ ਮੰਡੀ ਅਤੇ ਅਰਨੀ ਵਾਲਾ ਟੀਮਾਂ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਲਾਗੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣ ਵੀ। ਦਿੜਬਾ ਮੰਡੀ ਅਤੇ ਅਰਨੀ ਵਾਲਾ, ਜਖੇਪਲ ਬੀ ਐਮ ਐਸ ਅਤੇ ਮੀਰਪੁਰ, ਖਿਆਲਾ ਕਲਾਂ ਵਰਸਿਜ ਪਧਾਵੜ ਹਰਿਆਣਾ, ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਾਗੇ ਰਹਿਣਗੀਆਂ। ਛਾਤਰ ਉਦੇ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਰਾਜਸਰ ਕਬੱਡੀ ਓਪਨ ਦੇ ਦੂਜੇ ਰਾਊਂਡ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਖੇਡੇ ਜਾਣਗੇ, 26 ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਮੈਚ। ਵੀਰ ਮੇਰਿਓ, ਆ ਪੈਪ ਤੋਂ ਕੀ ਕਸੂਰ ਹੋ ਕੇ ਅੰਦਰ ਧੱਕੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਇਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪਿੱਛੇ ਨੂੰ ਕਰ ਲਓ, ਸਫੈਦੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਵੀ ਆ ਪੈਪ ਕਿਉਂ ਅੰਦਰ ਧੱਕੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਵੀਰਾ? ਬਾਈ ਜੀ ਕਲੀ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਪਾ ਦਿਓ। ਲੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਨੌਜਵਾਨ ਗੱਭਰੂ ਸੁਖਪਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ,
पर पॉइंट जिहड़ा रेडर दे हिस्से दे विच जा जुड़िया। अगली रेड नौजवान गभरू यह आ फतेहगढ़ छन्ना वाला, इस वेले नौजवान गभरू हरदीप फतेहगढ़ छन्ना वाला, जिथों के कहिंदे पाली ते सुख सुल्तान की जोड़ी इन्हां खेड मैदानां दे विच प्रसिद्ध रही है। यह आ नौजवान उत्थों वाला गभरू पॉइंट लेके वापस है फतेहगढ़ छन्ना वाला। अगली रेड फिर मैदान दे विच नौजवान गभरू पाउण दे लई कि खेड मैदान तक पुजना किहड़ा सौखा हुंदा है, मेहनत बाली करनी पैंदी है, पल्ला पए कोच का फड़ना पैंदा, पौड़ी पौड़ी चढ़ना, फिर ही मंजिल मिलती है, फिर ही मंजिल मिलती है। कि लड़ लग गुरु के दापे च सिखने पैंदे ने, रहना पैंदा उन्हां सूलां ते उस्ताद जो कहंदे ने, खिडारी लई जरूरी है निम्रता ते प्यार। मित्रो बनना सौखा नहीं कबड्डी दे स्टार, मित्रो बनना सौखा नहीं कबड्डी का स्टार। मित्रो अगली रेड फिर नौजवान गभरू रूड़े वाला पाउण दे लई इस वेले मैदान दे विच वधिया होया जिले बरनाले का, कि मित्रां दी मोटर ते चल बरनाले चलीए। लो सामने कुद्दू वाले का गभरू इस वेले फड़िया होया गुट बज गई कैंची, पर मुंडा ऐन कहिंदे हत्थां चों निकलदा और पॉइंट जिहड़ा रूड़े कहिंदे, और नाल ही मैच जिहड़ा समाप्त हो चुका है। इस मैच दे विचों रूड़े कहिंदे दी टीम जीत रही है। हाँ जी भाई जी, मैं धन्नवादियां साढ़े शंकर हलवाई का जिन्हों का कि इतने चाह का प्रोग्राम चल रहा खुला, पूरी सेवा कर रहे हैं। नाल ही धन्नवादियां मैं आत्मा राम जी हलवाई का, उन्होंने भी दो दिन हो गए लंगर की सेवा अपने बखूबी निभा रखी है। मैं शंकर हलवाई और आत्मा राम जी हलवाई का बहुत बहुत धन्यवाद करदा। नाल ही मैं धन्यवाद करदा जिमी जैन, भाभी जैन, हार्दिक जैन, हाँ जी हरमन सिंह, हर्ष सिंगला, इन्हों का भी धन्यवाद। हाँ जी बोलो। चलो जी चलो शुरू कराओ मैच, कॉल ना करा करो, मैच शुरू कराओ जी। रैफरी साहब बिसल मारो। हेलो, हाँ जी इधर गभरू सोनी फकर झंडे वाला, जिस नौजवान ने कहिंदे पिछले साल इसे टूरनामेंट ते बोल्ट मोटरसाइकिल जित्या लै, भी सोनिया जल्द वापसी कर ला इन्हां खेड मैदानां दे विच। दर्शक बड़ा बेसबरी दे नाल तेरी भी खेड मोड़ी रहे ने। हां जी मैच कराओ जी जल्दी देने। अगलिया टीमां जखेपल बीएमएस ते मीरपुर ग्राउंड दे लागे पहुंच जाणी, जो मैच चल रहा इस तुरंत बाद उन्हां दा मैच होगा। जखेपल बीएमएस ते मीरपुर ख्याला कलां ते पधावड़ हरियाणा, ये टीमां भी ग्राउंड दे लागे आ जाणा। ख्याला कलां ते पधावड़ हरियाणा, छात्र उदय सिंह वाला ते रायसर, ये टीमां भी ग्राउंड दे लागे पहुंच जाण तैयार होके कबड्डी ओपन दिया। कबड्डी 75 किलो दिया सिटाइयां पाउण लग्या कैप्टन स्टेज ते पहुंच जाण, 75 किलो दे कैप्टन। एक बारी फिर मैं शंकर हलवाई जी का और आत्मा राम जी हलवाई का बहुत बहुत धन्यवाद करदा जिन्होंने कि अपनी बखूबी सेवा निभा रखी है। बहुत बहुत धन्यवाद शंकर हलवाई और आत्मा राम जी हलवाई का। हाँ जी कमेंटेटर साहब, इधर मुकाबला दिड़वा मंडी ते अरनी वाला दीयां टीमां दे दरमियान जिहड़ा शुरू हो चुका है। अगली रेड नौजवान गभरू यह कहिंदे बालियां वाली पिंड है, शीरा नाम है इस नौजवान का, एन कहिंदे गभरू का पिंड है जिहड़ा रामपुरे दे लागे पैंदा है, शीरा बालियां वाली का। प्रोफेसर मदन डडविंडी वालियां दा चंडा होया गभरू इस वेले दिड़वे की टीम वालों कबड्डियां पा रहा है। शीरा संभल के थोड़ा लो पॉइंट इस वेले रेडर के हिस्से दे विच जा जुड़िया। बड़ा शानदार मुकाबला बाई जी, एक साइड ते होके बैठ जाना उधरों बाई बोर्ड सिंह जी कौमी जनरल सकत्तर, वह भी अज के मैचों का केवल टीवी के जरिए आनंद माण रहे ने। बहुत सारिया माता भैन बजुर्ग बच्चे केवल के जरिए चलते हुए मैचों का आनंद माण रहे ने। उधरों कहिंदे लीग का मैच भी 8 बजे शुरू होना ते गल्लां होणगियां, पर इस वेले दर्शन दर्शन हुण हुंदे आ दर्शन दार, गल्लां की हुंदियां परी हुई बगल दिड़बे दियां गल्लां वखरियां ने। खेड कबड्डी दे विच ऐन हंदियां दे दरमियान मुकाबला, वेरी गुड पॉइंट जाफीदा कदे दिड़बे दे। कमेंटेटर साहब एक साइडां दसदा करो टीमां दीआं किहड़ा किधर है साइडां बाई जी। इधर शहर वाली साइड अरनी वाले की टीम है और दूजी साइड दिड़बे की, साइडा तो दसी दी है पर थोड़ा ध्यान भी रखा करो। लो अगली रेड यह आ तलविंदर पुचो वाला नौजवान गभरू, जिसने कल कहिंदे बुरज थरोड़ भगते दे लागे मोटरसाइकिल जिते है, यह आ गभरू तलविंदर पुचो वाला जिहड़ा पॉइंट लैके वापस है। कोटली खुरद वाले की गड्डी जा रही है सत्ती गड्डी कोल पहुंचे, यह आ गभरू सत्ती दिड़बे वाला
नौजवान गभरू इस वेले मैदान दे विच जिहदे वीर दीआं गल्लां ने लीग दे विच मेरे पंजाबी वीरो यह आ रणिए का वीर सत्ती दिड़बे वाला कदे दिड़बे दे कहिंदे पिप्पल दीआं गल्लां चलियां कदे नैशनल स्टाइल कबड्डी दीआं कदे कहिंदे दिड़बे दी मेरे वीरो खेड कबड्डी दीआं गल्लां चलियां दिड़बा कहिंदे खेड कबड्डी की नर्सरी के तौर पर जाना जांदा मूव स्प्रे जल्दी नाल ग्राउंड दे विच पुजदी कर देन ये आ शीरा बालियां वाली वाला इस वेले कबड्डी पा के पॉइंट लैके वापस आ शीरा बालियां वाली वाला अगली रेड मैदान दे विच नौजवान गभरू पाउण दे लई इस वेले वध्या होया नाल ही अगलियां दोनों टीमां भी जल्दी नाल खेड ग्राउंड दे विच पुज्जण जखेपल BMS ते मीरपुर दीआं टीमां मीरपुर दी टीम आ गई जी जखेपल दी टीम आ गई है मीरपुर दी टीम जल्दी नाल ग्राउंड दे विच आ जाए उधरों इस वेले नौजवान गभरू ये आ सत्ती दिड़बे वाला नौजवान गभरू जी की फुल चढ़ाई है अजकल इन्हां खेड मैदान दे विच ये आ तलविंदर पुच्चो वाला जिथों के कहिंदे संत हरनाम सिंह जी डेरा रोमियाणा जिथे कहिंदे वड्डी गिणती दे विच संगत पुजदी है उस एरिए का गभरू उस नगर का गभरू ये आ तलविंदर पुच्चो वाला इस वेले टैक्नीकल पॉइंट लेके वापस है उधरों साडे वीर कहिंदे बुग्गा चहल जी नाल कहिंदे निकू चैलिंग रेज मद्दी अवतार तारी नाल कहिंदे बलतेज मलेशिया नाल टिंकू सिंगापुर जग्गा मलेशिया वाला ते नाल कहिंदे सोडी मलेशिया वाला सारे वीर जिथे 365.com दे जरिए चलदे मैचां दा आनंद माण रहे ने नाल कहिंदे गुरमहक सिंह चहल रिशपाल सिंह काले दा कहिंदे पुत्र गोल्ड मैडलिस्ट लै गया मार्शल आटो दे विचों कानपुर दीआं गल्लां ने बग्गे चहल दा सपुत्र साडा वीर कहिंदे गुरमहक चहल पर इस वेले गभरू ये आ गुरध्यान सिंह इस वेले भरिया हुई बगलां गल्लां समझदियां लो पॉइंट इस वेले दिड़बे की टीम के भी हिस्से दे विच जा जुड़िया उधरों कहिंदे दिड़बे का कबड्डी कप भी भज्जा आ रहा लै भी काकिया 5 ते 6 मार्च दीआं तरीकां ने जिथे गुरमेल प्रधान और करण कमान दिड़बे वाले कहिंदे सारी संगत दे लई सद्दा भेजदे ने क्योंकि दिड़बे का कप भी कहिंदे उंगलों के पोटियां ते गिने जाण वाला कप है जिदा कदे भलूर दे कप दीआं गल्लां होईआं जां रायकोट दे कप जां कदे रामपुरे दा कप जां कदे कोट फत्ते दा कप ये कहिंदे उंगलों ते गिने जाण वाले कबड्डी दे कप ने जिथे बब्बू मान ने गल करनी आ देखांगे फिर किहड़ी गल अपनी कलम दे जरिए बात पावेगा गल्लां समझदियां लो इस वेले नौजवान गभरू मीरपुरिया नौजवान गभरू अरनी वाले दा पाउंदा होया कबड्डी ते सामने सत्ती ने भरियां बगलां उही दा ते उही गल ते पॉइंट इस वेले जाफी दे हिस्से दे विच जा जुड़िया उधरों भाई वीर काला संधु जी वो भी अज दे कबड्डी कप ते वड्डी जिम्मेवारी निभा रहे ने काला संधु जी इस मैच चों दिड़बे मंडी की टीम जी जेतू है दिड़बा मंडी उधर जिथे गल्लां कबड्डी दियां जिमनास्टिक दियां गल्लां उत्थे कहिंदे इसे नगर दे एक 12 सालां दा गभरू साडे वीर बोगे चहल का सपुत्र कहिंदे 12 सालां की उम्र दे विच ना उस मुंडे का कहिंदे 66 किलो भार है ते कहिंदे कानपुर दे विच जदों कहिंदे मार्शल आटो वो गेम की शायद आपां बहुत घट लोगों नॉलेज होनी है उस दे विच गोल्ड मैडलिस्ट नौजवान गभरू रहा है इस इलाके का मान है इस नगर का नौजवान गुरमहक सिंह चहल चोटियां दा मुंडे स्टेज दे सज्जे पासे केपल BMS ते मीरपुर दा मैच चालू कराओ जी उस तों अगे ख्याला कलां ते पधाबड़ हरियाणा टीमां ग्राउंड दे लागे पहुंच जाण जी ख्याला कलां ते पधाबड़ हरियाणा छात्र उदय सिंह वाला ते रायसर ये टीमां भी ग्राउंड दे लागे पहुंच जाण छात्र उदय सिंह वाला ते रायसर ओपन कबड्डी टीमां ग्राउंड दे लागे आ जाण जी महा सिंह फतेहाबाद ते फग्गू ये टीमां भी तैयार है महा सिंह फतेहाबाद ते फग्गू फिर ऐ करदा मैं कमेंट्री बंद कर दिना एक अद्धे बंदे बारे दस दे पंज बंदियां दे नां किवें लऊं अपना एडा मेरा कंप्यूटर दिमाग है नहीं भाई रोड़ी वाला विक्की मिस्त्री काले सिंह नूं मोटरसाइकिल कोले मिल ले जा बग जा भाजा मैं कितों भेज दिया मैं तो बोलना सी बोलता मेरे कड़े कोले कड़े आ
लो इधर मुकाबला इस वेले खेड मैदान दे विच ए आ गुरमा वाला पाहू मेरे वीरियो मीरपुर ठाकुर महाराणा प्रताप क्लब मीरपुर की टीम नीले कोच फकर झंडे वाले ने तैयार की है। ये आ गबरू कहते हठूर का कला मेरे पंजाबी वीरियो जिथों के मंगल की कलम कहते थे गल मनमोहन वारसते हीर कमल की हो फिर सोने के सुहागे की हो जाती है। यह आ गबरू कला हठूर वाला लंबे एक्सपीरियंस वाला खिडारी लो पॉइंट इस वेले मीरपुर की टीम के हिस्से के जा जुड़िया। अगलिया दोनों टीम पदाबड़ हरियाणा छात्र उदय सिंह दिया जल्दी नाल मैदान के नेड़े ख्याला कलां ते पदाबड़ हरियाणा ले भी ताऊ जल्दी नाल लैके टीम आ गया आजा आ गया ताऊ तो बड़ा सियाना खिडारी है। लो सामने नौजवान गबरू पॉइंट इस वेले जाफीद है। यह आ कहिंदे नीला फकर झंडे वाला साढ़े वीर की तैयार की हुई टीम जिन्हें कहिंदे सैकड़े खिडारी पैदा करते। यह आ कहिंदे नौजवान गबरू सुखमन कहिंदे गरीब परिवार नाल संबंध रखता है। नीले कोच फकर झंडे वाले ने भी पूरी बाह लाती है जिनी कमाई करता कहता मैं तो इसे ती निशावर कर देनी है मैं तो कला कह रहा है छटा छट तो सामने नौजवान गबरू कि ना छड़िया फोड़ा फिनसी ना कोई लगे बीमारी ये ना छड़िया की दुनिया से सरदारी कह गए अटल बिहारी गल्लां होईयां ने पर पॉइंट इस वेले सुखमन के हिस्से के जा जुड़िया। अगली कौड़ी फिर इस वेले नौजवान गबरू पाउण दे लई मैदान दे विच वधिया होया। लै वी सीपे एक साइड ते होके बैठ जाओ मित्रों मैनू बड़ी खुशी हुंदी है जदों तुहानू दोनों नू ओपन दे विच देखदा हां पर इस वेले इह आ गबरू कहिंदे सेवक ते सुखमन दो भरा ने गरीब परिवार नाल संबंध रखदे ने पर गरीबी मेरी तो गल्लां हुंदियां पर जे ना बनदा ना दुनिया दे विच फिर लोकी जद ताड़ी प्यार दिंदे ने उहदे वर्गी मीरी मेरे वीरो मेरे ख्याल दे विच नहीं कोई। उधर साडे वीर काके हुणी पुज्जे ने कि दुद्धां नाल पुत पाल के पिछों पानी नूं तरसदियां मावां पर कहिंदे अपने माता पिता ते लोकां नाल प्यार हर साल पुजदा पर इस वेले गल्लां हो गईयां खेड मैदान दे विच। इह आ कला हठूर वाला तरदा होया तौल इक पासे बल्ले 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 ए आ योर एक जोरदार ताड़ी मार दो मेरे मित्रों सरदूलगढ़ वाले क्योंकि इस तो बाद गल्ला 19 तो 21 21 तो 41 वाली ही होणगियां क्योंकि सारिया सिरे दियां टीमां बाकी रह गईयां। लो इस वेले फिर अगली रेड गबरू ए आ जखेपल वाला जिथों दे कहिंदे राज जखेपल होणा दी गल चलदी है पर इस वेले आ जैतो वाला भाऊ कदे कह गुरमा वाला भाऊ कदे जैतो वाले भाऊ दियां गल्लां चलियां वजिया पुछ ते पूरा जी टड्डा वाले इधर सूबा भोडीपुरे वाला गल्लां होईयां इन्हां खेड मैदानां दे विच शीरा भुपाला वाला जां बूटा भिखी वाला कमेंटेटर साहब हां जी भाई जी आ माड़ा जिहा इन्हां नूं कह दिओ जाल दे परले पासे जाके प्रैक्टिस कर लैन जिहड़े ग्राउंड 'च फिरदे ने इन्हां नूं कह दिओ जां तां बह जाओ जां ग्राउंड दे बाहरले पासे हो जाओ बैठ जाओ भी बैठ जाओ या तो नहीं ग्राउंड के साइड से जाके प्रैक्टिस करो आपकी बह जाओ हेटा जिहड़ी टीम का मैच नहीं बह जाओ हेटा। इधर गबरू ये आ कुलदीप सिंह इस वेले मीरपुरी आ भज चले आ लो पॉइंट इस वेले रेडर के हिस्से के जा जुड़िया। उधर साढ़े वीर तारी हुणी भी पुज रहे ने वड्डी जिम्मेवारी है प्रधान ने इस क्लब के नाल निकू होरी साढ़े वीर अंग्रेज मद्दी सरदूल नाल कहिंदे रमनदीप बाई होरां दा एन कहिंदे पूरा प्यार बनया होया वाहेगुरु इदां ही मेहर रखे कि सरदूलगढ़ दे मुंडे यारो मुंडे शौक पकाउंदे ने दसा नौहां दी किरत कमाई खेडा उपर लाउंदे ने खरे खोटे की परख इन्हां नूं करदे गल टणका के राजे खेले सच्चे सज्जण मिलदे जफियां पाके राजे खेले सच्चे सज्जण मिलदे जफियां पाके। एक बाई देसी हरियाणा पुलिस तो ने जिहड़े बड़े गुड़े वाले वो बाई तारी दे नाल संपर्क जरूर कर लैन बाई देसी पंजाब पुलिस वाले हरियाणा पुलिस वाले बड़े गुड़े तो बलौर बिजली वाले वो भी वीर जिहड़े मद्दी दे नाल संपर्क कर लैन वो भी साढ़े दरम्यान जिहड़े पुजे हुए ने बलौर सिंह जी बिजली वाले इस मुकाबले दे विच्चों मीरपुर की टीम जेतू रही है मीरपुर जेतू है बाई जी हाँ जी मीरपुर जेतू है जी हाँ जी हाँ जी लै भी नीले कैम होके आ जा गल्लां होणगियां क्योंकि पिछले साल भी जब तुसीं
मैच थोड़ा लग्या सी मेरे ख्याल दे विच बुरज हरी दे नाल। हां जी कहंदे इसे अगला मैच चालू कराओ जी। मैच शुरू हो रहा भाई जी, दोनों टीमां सेंटर लाइन ते ने। उदे छात्र उदय सिंह वाला ते राय सर दोवे टीमां ग्राउंड दे लागे पहुंच जाण जी। कबड्डी ओपन दीआं छात्र उदय सिंह वाला ते राय सर जो मैच चल रहा है सो तुरंत बाद छात्र उदय सिंह ते राय सर दा मैच होवेगा। टीमां नूं बेनती है कि ग्राउंड दे लागे पहुंच जाण। महासिंह फतेहाबाद ते फग्गू ये टीमां भी ग्राउंड दे लागे पहुंच जाण। महासिंह फतेहाबाद ते फग्गू माधोपुर ते बरसी भवानी, माधोपुर ते बरसी भवानी टीमां तैयार होकर ग्राउंड दे लागे पहुंचण भी। माधोपुर ते बरसी भवानी हाँ जी जिहड़ी टीम का मैच नहीं है या तो बैठ जाए या बाहरले पासे जाके जाल तो प्रैक्टिस करे, या तो बैठ जाओ या जाल तो बाहरले पासे जाके प्रैक्टिस करो। दर्शक तंग होंगे ने हाँ जी बैठ जाओ, नहीं साइड से जाके मेरे वीर अपनी प्रैक्टिस करो, बैठ जाओ एडा मेरा वीर। हरी टी शर्ट वाला तू भी बह जा, इधर कहते मुकाबला पधावड़ हरियाणा ते ख्याले दीआं टीमां दे दरम्यान शुरू होण जा रहा है। एक पासे टीम कहते वह है जिस कोल बहुत बड़ा तजर्बा खेड कबड्डी का, और दूसरे बन्ने ख्याले दी टीम कहते ऐसे साल नहीं बल्कि ऐसे महीने दे विच एक बहुत वड्डा जंप मारिया जिस टीम ने, क्योंकि पिछले दिन दसां क दिनां दे विच ना इन सिरा करवाया इस टीम ने। एक दिन तो गुरलाल होना हराया जद बीरोकी की धरती से, फिर कल भी गल्लां हुई परसों भी गल्लां हुई जस्सी विखे, तो कल तो कहिंदे मुंडे ने सिरा करता ख्याले वाले ने जद लहरे गागे की धरती से मोटरसाइकिल जितया। लो इस वेले इधर दर्शक वीर नोट करनगे भी जिहड़ी शहर वाली साइड टीम है ख्याले दी है, और दूसरे बन्ने पधावड़ की टीम वालों पहली कबड्डी ते आ गबरू कहिंदे भैणी बागे वाला कलवंत वखरा जा स्टाइल है। इस वेले पैगी पुठी मार दो ललकरा मेरे मित्रों, बल्ले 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 कलवंत भैणी बागे वाला एक ताड़ी ते जरूर मार दो इस गबरू के नाम ते, क्योंकि सीपे ते कलवंत दा मैं अक्सर ही जिक्र करता हूं कि गबरूआ ने 75 नालों ओपन खेड नूं तरजीह दित्ती है, ताइयों ते फिर आउंदे साल फिर गल्लां भी होणगीआं अगली रेड। ये आ गबरू राजू नौजवान ख्याले वाला ते सामने दीप सिरसर वाले नूं टच करदा, पर पॉइंट जाफी दा जी, जाफी दा पॉइंट है जी, रेडर आउट हो गया। गल्लां किस्मत दीआं कि कभी कभी मैदाने जंग में मुकद्दर की भी जीत हुआ करती है, कभी कभी मैदाने जंग में मुकद्दर की भी जीत हुआ करती है। गल्लां किस्मत दीआं हुण सामने नौजवान गबरू इस वेले पाउंदा होया कबड्डी है, सामने चार जाफियां दे विचों आ सीपा बदरे वाला, पर पॉइंट इस वेले रेडर दे हिस्से दे विच जा जुड़िया। अगली रेड फिर खेड मैदान दे विच लै भी राजू बूटा इहदा नाम मुंडे दा की ए आ बूटा भोला जिहा मुंडा ते छोटी जी उमर है ते खुला जा शरीर आ, हुण देखदा भी गल्लां की बणदियां। एक कन्नी ते दीप कहिंदे सिरसर वाला कैंथल दा एरिया ते नाल नौजवान गबरू इस वेले ए आ दीप सिरसर वाला ते हुण बूटे दे नाल पै गई टक्कर मेरे मित्रों, फड़िया गया लक। जदों कहिंदे लक हथ दे विच आ जाए तां बड़ा मुश्किल हुंदा ते पॉइंट इस वेले जाफी दा। यह है गबरू कहने 41 साल की उम्र है, ताऊ पधावड़ वाला मार दो ताड़ी मेरे मित्रों। हर साल पुजदा सरदूलगढ़ दी इन्हां खेड ग्राउंडां दे विच ताऊ पधावड़ वाला सामने। एक पासे कहने चढ़दी वरेस मुछपुट गबरू है ते हुण टक्कर टक्कर कहने कलवंत भाऊ दे नाल। नखरे ना करनी मैच उपर तू न्याणी, नखरे ना करनी मैच उपर तू न्याणी, ओ मार दो ललकरा सरदूलगढ़ वाले। हो गया सिरा कबड्डी का, ये चाहते हैं, ये चाहते हैं दर्शक। की हो गया जी, लाला लाला होगी खड़ा गया हल सी। हेलो ओ भाई कली वाला बेरा कली पाई ढेरिया नजर नहीं आदियां इधरले पासे वाली कली लिया के पा बिंदर भाई, कली वाला वीर है उन्होंने बेनती है भी आके कली पावे। हाँ जी उधर भाई पाली संधु होनी ते नाल कहंदे अंग्रेज मद्दी ते तारी वर्गे काली सुखवीर साधु वाला ते नाल कहंदे नाग चन कोठी सरदूल सरपंच होनी, पर इस वेले राजू पॉइंट लैके वापस आ खेड मैदान दे विच। ए आ राजू ख्याले वाला मेरे पंजाबी वीरियो, अगली
परेड फिर खेड मैदान दे विच नौजवान गभरू पधापड़ वाला लीलू पधापड़ वाला सामने चार जाफी गभरू कहते ख्याले वाले मैनू खली अज दिखाई नहीं दे रहा कि एक साइड से खली आ गया एक साइड से खली है ते नाल कहिंदे कलवंता बड़ी वधिया चैन है ते हुण गल्लां की बणदियां मुकाबला सीपे बदरे वाले दे नाल है एक पासे कहिंदे तबे मंडी दे एरिए दा गभरू ए आ सीपा बदरे वाला मुंडा हत्थां चों निकलदा जा रिहा ए ओ मार दे लाल करा सरदूलगढ़ वाले ओ ए आ खेड कबड्डी एन सिरा होया पिया अज कहिंदे सरदूलगढ़ दी धरती ते हुण कहिंदे थोड़ा थोड़ा मेला ना जिहड़ा पख गया है क्योंकि तड़के थोड़ा ठंडा जिहा माहौल रहा है कुछ ने कहिंदे पंज रत्री भी निकाली होनी है ते हुण कहिंदे दीप सिरसल वाले दे नाल मुकाबला है इस वेले कढ़ी हुई खोचा है एक पासे कहिंदे चढ़दी जी वरेस दा गभरू इह आ बूटा ते दूसरे बन्ने नौजवान गभरू दीप सिरसल कैंथल दा एरिया लो पॉइंट इस वेले जाफी दे हिस्से दे विच जा जुड़िया पॉइंट पधावड़ दी टीम दे हिस्से विच जा जुड़िया उधरों साडा वीर कहते तारी तारी ते साडे वीर नाल इक हमदर्दी भी है क्योंकि पिछले साल पिछले दिन ही घाटा भी पिया पर कहना दिल ते नहीं लाई दी गल कि घाटे नफे जिंदगी च आते जाते रहते ने एवें दिल ते ना लाई क्योंकि साडे वीर की ना गड्डी एक 5.5 लाख की चोरी हो गई देख लो ये जिगरा हुंदा मालवा वाले साडे वीर मालवा कार बाजार वाले तारी पर वाहिगुरु की गल है उन्हें आप ही देना तो उन्हें खोड़े तो हूँ गल कहते राजू दे नाल इस वेले राजू की पई हुई कबड्डी है उधरों साडे हरविंदर सिंह जी ठेकेदार पुत्र चानण राम ठेकेदार वाले सरदूलगढ़ वाले वह भी साडे दरम्यान जोड़े मौजूद ने ते नाल डायरैक्टर जो कि मार्क फैड चंडीगढ़ चंडीगढ़ लेबर फैड डायरैक्टर ने साडे सत्कारयोग हरविंदर कुमार जी ठेकेदार कि ब्यौटी नहीं कोई चंडीगढ़ शहर वर्गी मारू नहीं कोई चीज कहते जहर वर्गी हुंदी नहीं कोई लोर प्यार वर्गी हुंदी नहीं गदारी यार मार वर्गी लंघे आणिया खेडां दी मां बड्डी वर्गी होनी नहीं कोई खेड कबड्डी वर्गी होनी नहीं कोई खेड कबड्डी वर्गी उधरों कहते सुरजीत सिंह जी पंच साडे सत्कारयोग कहते करमे फकर झंडे वाले दे डैडी जी बड़ा प्यार करते खेड कबड्डी और इन्होंने खिडारियों के नाल वह भी साढ़े दरम्यान जोड़े पुजे हुए ने लो इस वेले अगली रेड मैदान के पई हुई उधरों भाई रमनदीप होनी नाल कहते निकू पाली तो जगे वर्गे पर इस वेले टक्कर पै गई मेरे मित्रों एन कहते हंध्या के दरम्यान मुकाबला धक्का लाउंदी दा सा चढ़ गया बाबा गेर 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 गड्डी दौड़ गया ये आ कबड्डी ए आ कबड्डी गुरलाल घनौर वाला कहता हुंदा भी जिन्ना चिर दर्शक ना कन्ना दे विच नेड़े जे बह के चीकां जां ना मारन खेड कबड्डी का स्वाद ही नहीं आता फिर भावें लखां रुपया मिली जांदा होवे क्योंकि दर्शकों की ताड़ी हल्ला शेरी है ना एन हौसला दुगना कर दिंदी है उधरों